हाय गाइस, आज हम बनाना सीखेंगे वीरेश की रसोई में काढ़ा। तो आरंभ करें। काढ़ा बनाने के लिए जो हमें खास सामग्री चाहिए वो हैं हल्दी, अदरक, तुलसी के पत्तों को 10-12 लीफ पर्याप्त हैं, आप तोड़ लें। वैसे देखा जाए जो हमें काढ़ा के लिए जो सामग्री चाहिए वो अमूमन हमारे किचन में होते हैं, मिल जाते हैं। अब तुलसी को किसी भी पात्र में रखकर पानी से अच्छी तरह धो लें, जिससे इसमें लगे हुए धूल कण की सफाई हो जाए अच्छी तरह। अब हमें शेष सामग्रियों में जो चाहिए वो हैं 1 चम्मच काली मिर्च, 1 चम्मच दालचीनी और 1 चम्मच पिसा हुआ लौंग, या आप खड़े लौंग का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आप पानी में ये सारे इंग्रेडिएंट्स को मिला दें और इसी बीच आप कद्दूकस से हल्दी और अदरक को कस लें। कसने के बाद इसे भी पानी में मिला लें। अब इस मिश्रण को आप मध्यम आंच पे पका लें, बीच बीच में इसे चम्मच से हिलाते रहें सो दैट कि सारी चीज़ें अच्छी तरह मिक्स हो जाएं। और जब 3 कप पानी में 2 कप पानी बचे तो आप इसे नाश्ते के साथ सेवन कर सकते हैं इसका। ये काफ़ी आपके इम्यूनिटी के लिए काफ़ी स्वास्थ्यवर्धक है। इफ़ यू गाइज लाइक दिस वीडियो, प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब and hit the bell icon to get the notification of latest video. Thank you. Bye.